मौसम बदलते ही किसी का गला ख़राब तो किसी को खांसी, तो बच्चों को कितनी दवाएं दी जाएं। बेहतर है कि हर्बल तरीके से प्रॉब्लम को सॉल्व करें। बेटे को खांसी हुई तो ये कहवा बना रही थी, आपसे भी शेयर कर रही हूँ, ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत इफ़ेक्टिव है। 1/4 टीस्पून काली मिर्च, 1/4 टीस्पून ज़ीरा, 1 इंच अदरक का टुकड़ा और आधा नींबू। काली मिर्च, ज़ीरा, अदरक को कूट लें और 2.5 कप पानी में डालकर पका लें। 2 कप रह जाए तो उसमें नींबू के 2-3 ड्रॉप्स डाल लें, हनी ऐड कर लें और बच्चों को सुबह शाम इस्तेमाल करवाएं। बहुत ही अमेजिंग रेमेडी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और खुश और बलगमी दोनों तरह की खांसी के लिए बहुत ज़बरदस्त है।